بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ یہ حضرت عمر کا دور تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حکم کے مطابق حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کا علم بلند کرنے کے لیے جہاد پر نکلے ہوئے تھے۔ حضرت خالد بن ولید نے عراق کا شہر عین التمر فتح کیا تو وہاں سے جنگ کے دوران قید کیے ہوئے قیدیوں کو مدینہ بھیجا۔ ان قیدیوں میں ایک قیدی کا نام مسیح تھا، جو کہ مسیح خاندان سے تعلق رکھتا تھا۔ 640 عیسوی عہد فاروقی میں نصیر کے گھر ایک بیٹا پیدا ہوا، جس کا نام موسیٰ رکھا گیا۔ یہ لڑکا بڑا ہو کر ایک بہادر جرنیل اور فاتح اندلس بنا۔ تمام سامعین اور ناظرین کو میری طرف سے السلام علیکم۔ یہ داستان ہے افریقہ کے عظیم اموی گورنر اور سپہ سالار موسیٰ بن نصیر کی، جو فاتح اندلس تھا۔ موسیٰ بن نصیر کا آبائی خاندان نصیر تھا اور عین التمر میں مقیم تھا۔ شام و ایران کی سرحد پر واقع یہ شہر ایک اہم تجارتی مرکز تھا۔ خالد بن ولید نے عین التمر فتح کیا تو آپ کے والد نصیر کو گرفتار کر کے مدینہ بھیج دیا۔ دستور کے مطابق وہ غلام تھے، لیکن قبول اسلام کے بعد ان کے مالک عبدالعزیز بن مروان نے انہیں آزاد کر کے اپنا دوست بنا لیا۔ موسیٰ کی پیدائش 640 عیسوی عہد فاروقی میں ہوئی۔ آپ کی تعلیم و تربیت اسی ماحول میں ہوئی جس میں عمر بن عبدالعزیز نے پرورش پائی۔ عبدالملک نے موسیٰ کو بصرہ میں اخراج وصول کرنے کا افسر مقرر کیا، لیکن جلد ہی موسیٰ پر بددیانتی کا الزام لگا، تاہم آپ اپنے مربی عبدالعزیز کی سفارش پر سزا سے بچ گئے۔ عبدالعزیز نے موسیٰ پر عائد کردہ جرمانہ اپنی جیب سے ادا کیا۔ عبدالعزیز نے انہیں اپنے پاس مصر میں بلایا۔ وہ موسیٰ کی دیانت اور ذہانت سے آگاہ تھے اور جانتے تھے کہ انہیں عظیم کام سونپے جا سکتے ہیں، چنانچہ انہیں افریقہ کے گورنر کا منصب سونپا گیا۔ موسیٰ بن نصیر اچھے جرنیل ہی نہیں بلکہ بہت اچھے منتظم بھی تھے، اور اس سے بڑھ کر وہ مبلغ اور مسلح تھے۔ بربر قبائل جو مسلسل بغاوتوں کے عادی تھے اور سخت سے سخت گورنروں کے مظالم برداشت کرنے کے سبب مسلمانوں سے متنفر ہو گئے تھے، انہیں ایک ایسے ہی مسلح کی ضرورت تھی جو ان کے نظریات کی تطہیر کر سکے، اسلامی اقدار کو ان کے دلوں میں بٹھا سکے اور انہیں اسلام کے مبلغ بنا سکے۔ موسیٰ بن نصیر افریقہ پہنچے تو انہوں نے قبائل میں گھل مل کر انہیں یقین دلایا کہ مسلمان کی حیثیت سے ان میں اور موسیٰ میں کوئی فرق نہیں، اور وہ انہی میں سے ایک ہیں۔ اس نئے انداز پر بربر قبائل کو خوشگوار حیرت ہوئی۔ موسیٰ کے فوجی کمانڈر طارق بن زیاد خود بھی بربر تھے اور قوت ایمانی اور جذبہ جہاد سے معمور دل رکھتے تھے۔ طارق بن زیاد نے 7000 بربر فوج کی دینی اور فوجی تربیت کر کے انہیں کسی بھی بڑی مہم کے لیے تیار کیا۔ بربر قبائل کو اعتماد میں لے کر انہیں متحد کر کے اور ان کی تربیت کر کے اور ان میں جذبہ جہاد پیدا کر کے فتح اندلس کا پہلا مرحلہ مکمل کیا۔ اندلس کا بادشاہ راڈرک ایک شیطان صف اور عظمت و شرافت کا دشمن تھا۔ راڈرک کا ظلم واضح ہو چکا تھا اور اس کی بدکاری سامنے آ گئی تھی۔ اندلس میں نہ صرف یہودی مظلومیت کی زندگی بسر کر رہے تھے بلکہ گوت قوم کے عوام بھی تنگ تھے، امرا و بادشاہ بھی تنگ آئے بیٹھے تھے، معاشرہ ہر لحاظ سے گل سڑ گیا تھا اور ایک نئے انقلاب کا متقاضی تھا۔ کاؤنٹ جولین جو کہ ریڈرک کا امیر تھا، اس کی طرف سے اندلس پر حملے کی دعوت ملتے ہی وہ وقت آ گیا جس کا مسلمانوں کو انتظار تھا۔ موسیٰ بن نصیر نے نہ صرف ریڈرک پر حملہ کر کے اس کی حکومت کا خاتمہ کیا بلکہ سارے اندلس کو فتح کر کے اسلام کا ایک مضبوط قلعہ بنایا۔ اس کام کے لیے انہوں نے اپنے شاگرد اور تاریخ اسلام کے نامور مجاہد طارق بن زیاد کا انتخاب کیا۔
तारक बिन ज़ियाद ने अपने इब्तदाई खिताब में मज़लूम की हमायत में जंग और अल्लाह का पैगाम पहुंचाने के जज्बात उभारे और मुजाहिदीन सर धड़ की बाजी लगाने पर आमादा हो गए। अहले स्पेन एक नीम मुर्दा कौम थी जो अपने अंदर फलने फूलने की सलाहियत रखती थी। इनकी खुशकिस्मती के तारक बिन ज़ियाद और मूसा की आमद ने इन्हें इजाज़े मसीहाई दिखाई। इनमें ज़िंदगी की ताज़ा रूह फूंक कर इन्हें मुसलमानों के शाना बिशाना ज़िंदगी की मनाजिल तय करने का हौसला और हिम्मत बख्शी। मूसा ने इस मौका पर नहायत मुहतात तर्ज अमल इख्तियार किया। पहले काउंट जोलेन की वफादारी का इम्तहान लिया और पहला हमला इसी से करवाया। फिर तारक बिन ज़ियाद को 7,000 मुजाहिदीन के साथ भेजा और 5,000 बतौर कुमक रवाना किए। जूं ही गार्ड ईस्ट की फतह की खबर मिली तो खुद भी इंदलस पहुंचे और फतुहात में हिस्सा लिया। जून 712 ईस्वी को जिबले मूसा पर 18,000 फौज के साथ खैमा जन हुए। इससे पहले मूसा बिन नसीर ने जो इलाके फतह किए उनमें शजोना करमोना, अशबीलिया मारोरा, लबका बाजा, मर्सिया और योला काबले जिक्र हैं। इनमें से कुछ तारक बिन ज़ियाद के फतह करदा थे जो तारक की रवानगी के बाद बागी और खुद मुख्तार हो गए थे। 713 ईस्वी में मूसा बिन नसीर और तारक की मुलाकात हुई और एक तवील मंसूबा बंदी हुई। तमाम तर सूरत हाल और फौजों का जायज़ा लेने के बाद मेहमात का आगाज किया गया। तारक ने शमाल मशरक के इलाके सर किए और मूसा ने मशरकी इंदलस में अरगोन, सरकस, कतलोना और बलीना, मगरबी इंदलस में बार्सलोना, तरकोना और जर्नदा, जनूब और जनूब मशरकी इंदलस में हसनलोजोन, अम्बियोन और अरबोना, शमाल मगरबी इंदलस में अश्तोरास, जलीकिया और बस्ता फतह किए। मुसलमानों ने जिस तेज़ी से हस्पानिया को फतह किया वो तारीख का हैरत अंगेज और अनोखा वाकया है। मूसा बिन नसीर की जानिब से फौजियों को लूटमार करने आबादियों, बस्तियों, शहरों और अवाम को तबाह बर्बाद या कत्ल करने की सख्त ममानत थी। मासूम शहरियों के जानो माल की मुसलमान हिफाजत करते थे जिसके बायस ईसाई मूसा बिन नसीर के हुस्न सलूक और इंतज़ाम से बेहद खुश थे। बहुत से इस्लाम कबूल करके मुसलमान मकतूहा इलाकों में आबाद हो गए और मकामियों से शादियाँ कर लीं। मुसलमानों की आमद से हस्पानवी कौम को मालूम हुआ कि अदलो इंसाफ, शख्सी आज़ादी और इज़्ज़त नफ्स क्या चीज़ होती है। मुसलमानों की सरपरस्ती में ये दरमांदा कौम तहतलसारी से निकल कर बामे अरूज पर पहुँच गई और बरसों बाद अब्दुल रहमान अल दाखिल ने जब स्पेन के नसीब बदल दिए तो ये इलाका सरचश्मा और गहवारा इस्लाम बन गया। अभी फतुहात का सिलसिला जारी था कि दमिश्क से खलीफा वलीद बिन अब्दुल मुल्क का कासिब तलब नामा लेकर आ गया, क्योंकि वलीद करीबुल मर्ग होने के सबब मूसा बिन नसीर से मुलाकात करना चाहता था। इस तरह 714 ईस्वी में मूसा अपने जान निसार सिपासलार बेटे अब्दुल अजीज को स्पेन का गवर्नर मुकर्रर करके तारक के हमराह दमिश्क के लिए रवाना हो गया, जहां इन दोनों की बदकिस्मती सुलेमान बिन अब्दुल मुल्क की सूरत में इनकी राह देख रही थी। जाने से पहले मूसा बिन नसीर ने अपनी रवानगी से 24 घंटे कबल एक तफसीली खत अपने दोस्त के नाम लिखा जो कि खलीफा वक्त वलीद बिन अब्दुल मालिक के दरबार में मोज़ज़ ओहदे पर फायज था। मूसा ने खत में पहले तो अपने चंद मशहूर कारनामों का जिक्र किया और इसके साथ साथ इन कीमती और नादर तोहफों का जिक्र किया जो वो अपने साथ ला रहा था। मूसा बिन नसीर माल गनीमत और ज़रो जवाहरात के साथ पाया तख्त वापसी के लिए रवाना हो चुका था। जब मूसा बिन नसीर शाम पहुंचे तो वली अहद सुलेमान बिन अब्दुल मुल्क ने मूसा बिन नसीर को पैगाम भेजा कि सहज सहज आओ ताकि खलीफा वलीद की मौत के बाद इस वक्त पहुंचो जब मैं खलीफा बन जाऊं। लेकिन मूसा बिन नसीर अपने मोहसन और मुरब्बी की खिदमत में जल्द अज जल्द हाजिर होकर तोहफे तहाइफ और माले गनीमत पेश करना चाहता था, लिहाजा सुलेमान की ख्वाहिश के खिलाफ नहायत तेज रफ्तारी से पाया तख्त पहुंचा। वहां पहुंचकर मूसा बिन नसीर ने वो तमाम तहाइफ वलीद की खिदमत में पेश किए।
वलीद इतना मालो दौलत पाकर बहुत खुश हुआ, मगर सुलेमान नाराज हुआ क्योंकि वो चाहता था कि ये सारा माल बतौर खलीफा इसको मिलता। वलीद बिन अब्दुल मुल्क ने मूसा बिन नसीर को बे इंतहा नवाजिशात और इकरामात से नवाजा। अपना लिबास बतौर मराहम और 50,000 दिनार बतौर इनाम देकर इसे रुख्सत किया। यहीं से मूसा बिन नसीर का जवाल भी शुरू हुआ। 40 रोज बाद वलीद बिन अब्दुल मुल्क का इंतकाल हो गया और सुलेमान बिन अब्दुल मुल्क तख्त पर बैठ गया। चंद रोज कबल दिए गए उनके फरमान को रद्द करने और तमाम जवाहरात और तहायफ उनको ना मिलने की वजह से होने वाले नुकसान का सरासर जिम्मेदार मूसा बिन नसीर था। इस आग को ठंडा करने के लिए सुलेमान ने तख्त नशीन होने के बाद मूसा बिन नसीर को तमाम एजाजात और मुनासब से यकसर महरूम कर दिया। मूसा बिन नसीर शरीफुल नफ्स खानदान के चश्मो चिराग थे। इनकी सीरत को एक लफ्ज में यूं कहा जा सकता है कि इनकी जिंदगी मोमिन की जिंदगी थी, जो जलालो जमाल की मजहर थी। मजबूत जिस्म, बेहद मुत्तकी, दयानतदार रियासतबाज, प्याज और जबानो तलवार के धनी थे। आदिल मिजाज थे, ख्यानत को बदतरीन अमल समझते थे। यही वजह है कि उन्होंने जंगों की फतह से अफ्रीका और इंदलस में माल गनीमत इकट्ठा किया। मूसा बिन नसीर इस वक्त 75 साल के हो चुके थे। वो अपने बाकी दिन याद इलाही में गुजारना चाहते थे, मगर सलमान बिन अब्दुल मुल्क ने इन्हें दरबार में तलब किया। इनकी बुजुर्गी, बहादुरी और इनकी खिदमात का भी लिहाज ना करते हुए इन्हें भरे दरबार में रुसवा किया। ऐसे मुनसफ मिजाज, शेरदिल, रासिकुल अकीदा मुसलमान पर सुलेमान बिन अब्दुल मुल्क ने ख्यानत का मुकदमा दर्ज किया और इनसे तमाम अगला पिछला हिसाब मांगा गया। मूसा बिन नसीर ने अपनी सफाई में कहा कि उन्होंने अपनी फौज को खुश करने के लिए और गरीब सिपाहियों को, जो वतन और अहलो अयाल से दूर थे, इनका जज्बा सलामत रखने के लिए माले गनीमत उन पर खर्च किया। किलों और फसीलों को मजबूत करने के लिए, शहर को बारौनक बनाने के लिए और ज़रात व सनत को तरक्की देने पर खर्च किया। यही वजह थी कि वो अपने दुश्मनों और मफतूहा इलाकों पर अपनी धाक जमाए हुए थे। मगर जब दिल में खन्नास और गुस्सा भरा हो तो सुनने वाला हर दलील को रद्द कर देता है। तमाम अखराजात बेजा गर्दाने गए, जिसके बदले मूसा बिन नसीर की तमाम जायदाद जब्त कर ली गई। तमाम इनामात और इकरामात छीन लिए गए। सुलेमान ने इन पर 1,00,000 दिनार का जुर्माना आयद किया। बस जुर्माने पर ही इक्तफा नहीं किया गया, बल्कि इन्हें सजा का हकदार भी जाना गया। इन्हें तपती रेत और सख्त धूप में बांधकर खड़ा कर दिया जाता था। इतना ही नहीं, बल्कि सुलेमान ने इनके नौजवान बेटे अब्दुल अजीज बिन मूसा, जिन्हें वो इंदलस का कायम मुकाम बनाकर आए थे, जो बहुत मुत्की और परहेजगार थे, उन्हें कत्ल कर दिया और जेल में उनके बेटे का सर उन्हें दिखाया गया, जिस पर 75 साल बुजुर्ग जरनैल का तबसरा सिर्फ ये था कि सुलेमान, तूने एक ऐसे नौजवान को मारा है जो रात को अल्लाह की इबादत करता था और दिन को रोजा रखता था। ये सदमा बज़ाहिर उन्होंने सब्र से बर्दाश्त किया, लेकिन पिराना साली में एक नेक और बासलाहियत बेटे की मौत इनके लिए नाकाबले बर्दाश्त साबित हुई। 97 हिजरी में जब सुलेमान हज करने गया तो मूसा बिन नसीर को भी जंजीरों में जकड़कर साथ ले गया। वो बदुओं के दरमियान दिन रात भीख मांगा करते थे और पेट भरने के बाद जो कुछ बच जाता वो तवान की रकम में अदा कर दिया करते थे। आखिरकार तंग दस्ती, मजबूरी और बीमारी की हालत में इस्लामी तारीख के ये अजीम गवर्नर 715 ईस्वी में मदीना मुनवरा में अपने खालक हकीकी से जा मिले। इस तरह एक बेहतरीन इस्लामी सपूत और फातेह कामज़र्फ़ और बदख्वाह फर्द की ज़ाती नापसंदीदगी हसद और दुश्मनी का निशाना बन गया। लेकिन जब तक तारीख के सफ़ात पर इनकी फतूहात दर्ज हैं, मूसा बिन नसीर का नाम मिसले आफ्ताब रोशनो जहां ताब रहेगा। इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा कि आपको आज की हमारी वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं बहुत जल्द एक नई मालूमाती वीडियो के साथ। अल्लाह आपका हामी व नासिर।